अगर आप चाहते हैं कि आपके बच्चों की खांसी भी 2 रातों में बिल्कुल ठीक हो जाए तो आप लोग इस रेमेडी को लाज़मी जो है बनाइएगा और अपने बच्चों को इस्तेमाल करिएगा। सबसे पहले आपने लेनी है अदरक, उसको ग्रेट करके आप लोगों ने उसका रस ले लेना है। उसके बाद आपने प्योर हनी लेना है, यानी कि खालिस शहद लेना है, उसका आप लोगों ने ऐड करना है। अच्छा, इसको जो है आप लोग 1 साल से छोटे बच्चों को मत दीजिएगा, 1 साल से बड़े बच्चों को आप लोग दे सकते हैं। साथ में आपने ऐड करनी है काली मिर्च। बस इन 3 चीज़ों से आप अपने बच्चों की खांसी बिल्कुल दूर कर सकते हैं। इस रेमेडी को आप दिन में 2 से 3 बार बच्चों को यूज़ करवा सकते हैं। उसके बाद रिजल्ट्स कमेंट्स में बताइएगा।